हेलो एवरीवन, आज हमारे पास ज़ेब्रॉनिक के ट्रांसफॉर्मर कीबोर्ड जो कि गेमरों के लिए काफ़ी बेस्ट कीबोर्ड होने वाला है। इसका लुक की बात करें तो काफ़ी अमेजिंग इसका लुक है और ऊपर से आपको पूरी तरह से स्टील बॉडी देखने को मिलता है। इसके कीज़ की बात करें तो कीज़ काफ़ी स्मूथली वर्क करता है और इसको आप जितना भी ठोकेंगे पीटेंगे इस कीज़ को कुछ भी नहीं होने वाला है। इस कीबोर्ड में आपको 3 डिफरेंट कलर के एलईडी लाइट देखने को मिलता है जो कि और भी इसको खासियत बनाता है। इस कीबोर्ड को कैसे आप अपना बना सकते हैं, क्या प्राइस होने वाला है, इसका पूरी डिटेल अनबॉक्सिंग से लेकर रिव्यू तक आपको हमारे दूसरे चैनल पर देखने को मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है। तो जाइए एक बार चेकआउट जरूर कीजिए। गाइस, अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत।